दोस्तों बात करते हैं सिनारेस्ट AF ड्रॉप के बारे में। ये ड्रॉप 1-1.5 साल तक के बच्चे के लिए यूज ली जाती है। ये एक एंटीकोल्ड ड्रॉप होती है। इसके अंदर फेनलिफेरिन 2.5 mg, क्लोरफेरेनामिन 1 mg में आता है। दोस्तों इस ड्रॉप का यूज बच्चों में सर्दी जुकाम के लक्षण, खांसी, नाकों से पानी आना, बार बार छींके आने पर यूज ली जाती है। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।